दोस्तों अज साढ़े कोल एम्पलीफायर आया, ट्रैक्टर एम्पलीफायर आया जिसके मॉसफेट मचे हुए हैं P55N06 तो इस ट्रांजिस्टर लगे होंगे TIP 147 TIP 142 ये दो ट्रांजिस्टर होंगे। ट्रैक्टर विच लगता है 25 वोल्ट ते चलता है 25 वोल्ट ते चलता है। स्टीरियो एम्पलीफायर है ये एम्पलीफायर साढ़े को खराब आया रिपेयर होने लिए। इस एम्पलीफायर में असं हम रिपेयर करा पहले सब तो पहले मॉसफेट कढ़ांगे चेंज करा उस तो बाद देखा भी एम्पलीफायर के कोई अगर नुक्स है तो उस नुक्स कढ़िया जाऊगा। सब तो पहले इन्वर्टर इधर रिपेयर कर लेंगे वोल्टेज बनने लग गया अगर शॉर्ट दिखाऊगा तो अगे एम्पलीफायर के भी नुक्स हो सकता कर देंगे। ये रजिस्टेंसा ने 15 ओम की रजिस्टेंसा भी नाल मचे हुए हैं जोड़े मॉसफेट के मूहरे लगे होंगे ने ये भी असीं इनू चेंज कर देंगे। दोस्तों असीं ये मॉसफेट हम कढ़न जा रहे हैं। ये मॉसफेट कढ़ के रजिस्टेंसा कढ़ के ये चेंज कर देंगे। असीं चेंज करन तो बाद सप्लाई ये असीं ओके कर ली। एक इहदा ट्रांजिस्टर भी खराब सीगा TIP 142 ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ मॉसफेट बचे ने शॉर्ट तो 142 ट्रांजिस्टर से चेंज करता हम साडा एम्पलीफायर असीं चेक कर लिया देख सकते हो। मॉसफेट भी ऐसे चेंज करते P55 मॉसफेट पे है 06N